हाय फ्रेंड, मेरा नाम रोहित कुमार, रोहित टाइपिंग सेंटर। मैंने अभी तक सारे वीडियो आपको बताया बना के कि कैसे बनाया, मतलब कैसे टाइपिंग की जाती है, सारी चीज़ें कैसे वहाँ एग्ज़ाम में जाया जाता है। ये सारी चीज़ें आपको मैंने एग्जाम्पल करके दिखाया था यहाँ पे, मतलब बच्चों के साथ। तो मैं आप लोग के लिए एक अलग से यूट्यूब चैनल पे अपने अलग से, मतलब अब मैं एग्जाम्पल करके आपको दिखा के बताता हूँ कि कैसे बैठा जाता है वहाँ पे, कैसे एग्ज़ाम दिया जाता है। ये सारी चीज़ मैं आपको यहाँ पे बैठ के दिखाता हूँ, कैसे किया जाता है ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। कैसे एग्ज़ाम में बैठा जाता है और कैसे एग्ज़ाम में जाके आपको कैसे तरीके से बैठ के और आराम से रिलैक्स होकर कैसे टाइपिंग किया जाता है, ये सारी चीज़ मैं आपको अभी तुरंत बैठ के बताऊँगा एग्जाम्पल देके कैसे आप करते हैं इसे। पहले तो हमें एकदम सीधे स्ट्रेट बैठना है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। ये देखिए हमारे चेयर एकदम सीधे अच्छे से, ये चेयर हमारे जो है, मैं ये चेयर बैठा हूँ, हमें एग्जाम पे ऐसी चेयर मिल जाएगी। तो हमारा कीबोर्ड ऐसा है, हमारा स्क्रीन ऐसे है, सामने रखा है सब चीज़। ये देखिए आप लोग, सामने चीज़ें हैं ऐसे। हमारा कीबोर्ड हमेशा, जो बहुत लोग लड़के क्या करते हैं, ऐसे कीबोर्ड रखते हैं, ऐसे टाइप करते हैं। ये रॉन्ग है, ठीक है, ये रॉन्ग है, ये चीज़ें रॉन्ग है। जो ऐसे से करना, ये गलत चीज़ें हैं। कीबोर्ड हमेशा हमारा यहाँ रहता है एकदम ऐसे। हमारे जो कुछ लोग हमारे पैर ऐसे करके बैठते हैं, ऐसे, ये भी गलत है, रॉन्ग है। ये नहीं करना चाहिए। सीधे स्ट्रेट ऐसे बैठना चाहिए आपको, ऐसे देखिए, सीधे स्ट्रेट। आपका पैर सीधा स्ट्रेट होना चाहिए, एकदम स्ट्रेट, चेयर एकदम सीधे स्ट्रेट। ये आपकी उंगलियाँ 10 उंगलियाँ हैं, इस 10 उंगलियों को दाहिने हाथ का अंगूठे का यूज होता है, दाहिने हाथ का अंगूठे का यूज होता है, बाएं हाथ का अंगूठे का यूज नहीं होता है। जैसे मैंने ये घड़ी पहना है, ये मैंने घड़ी पहना है, इस घड़ी को आप एग्जाम के समय तुरंत उतार देंगे। जैसे मैंने पहना, ये देखिए मैंने उतार दिया, ये मैंने उतार दिया, मेरा हाथ एकदम फ्री हो गया। जैसे मैंने ये शर्ट पहना है, हमारा शर्ट ये है, ये देखिए, ये शर्ट देखिए, हमारा ये शर्ट है। जैसे आप इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे, ये फोल्ड करेंगे, ये देखिए, ये मैंने फोल्ड कर दिया, देखिए फोल्ड कर दिया, ये फोल्ड हो गया, हमारा ये हाथ फ्री हो गया। देखिए मेरे हाथों में कुछ नहीं है, एकदम साफ क्लियर है, देखिए क्लियर है। हमारा कीबोर्ड ऐसे है, ठीक, ऐसे देखिए, ऐसा रखा है, 10 उंगली है मेरा, इस अंगूठे का मेरा कोई काम नहीं है, दाहिने हाथ अंगूठे से स्पेस होता है, सीधे स्ट्रेट बैठना है। ये हमारी जो कमर होती है एकदम स्ट्रेट होती है, एकदम ऐसे स्ट्रेट। कुर्सी ऐसे नहीं करके बैठना है, जैसे हम लोग ऐसे बैठ जाते हैं, ऐसे नहीं बैठना है, एकदम स्ट्रेट बैठना है। स्ट्रेट देखा मैंने। आप लोग को अगर कोई चीज़ दिक्कत हो, आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं, मेरा नंबर है, आप फ़ोन करके क्लियर कर सकते हैं, मैं आपको सारी बातें बता दूंगा। और मेरी आवाज़ अगर क्लियर ना आ रही हो तो फिर से एक बार हम आपको तेज़ आवाज़ में बता रहे हैं। देखिए हमारा जो कीबोर्ड है एकदम सीधे स्ट्रेट है, स्ट्रेट बैठना है, ऐसे स्ट्रेट। देखिए 10 उंगली है, 90 डिग्री का ऐसे कोण बनाना है उंगली को हमारे। जब भी टाइपिंग करते हैं 90 डिग्री कोण, ऐसे 90 डिग्री कोण जो कराएंगे बनाएंगे तो उंगली हमारे ऐसे चलती है, ऐसे। ये देख रहे हैं आप लोग, ये 90 डिग्री कोण बना के ऐसे उंगली चलती है हमारी। मैं ये चीज़ बताने वाला था आपको, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ था, ठीक है। धन्यवाद। अगली वीडियो में आपको बाद में बताऊंगा, अगले अपने